अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, दुनिया में हर किसी को ही बारिश का मौसम पसंद होता है और आप भी रेनी डे एंजॉय करते होंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया में होने वाली सबसे अनयूजुअल बारिशों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। सब्सक्राइब करें हैदर टीवी को और बेल आइकन को दबाएं इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नंबर 9, स्पाइडर रेन। दोस्तों, क्या हो अगर आसमान पर बादल आए हों और आप बारिश में एंजॉय करने के लिए बाहर निकलें तो आसमान से पानी की बजाय मकड़ियां गिरना शुरू हो जाएं। यकीनन इस नज़ारे को देखकर तो इंसान डर जाएगा। एरिक रीस एक वेब डिज़ाइनर हैं जिनकी उम्र 20 साल है। इनका ताल्लुक सेंटो एंटोनियो से है जो कि एक छोटा सा टाउन है। एरिक एक दिन अपने दोस्त की शादी में इसकी वीडियो बना रहे थे कि इन्होंने देखा कि आसमान से हर तरफ मकड़ियां बरस रही हैं। इन्होंने इस नज़ारे को कैमरे में रिकॉर्ड कर लिया। इस वीडियो ने YouTube पर सबके होश उड़ा दिए। असल में ये कुदरत का एक करिश्मा है। बायोलॉजिस्ट के मुताबिक ये एक्सिमस स्पाइडर है जो कि दरख्तों के साथ जाले बनाकर नीचे लटकती है। ये मकड़ी 65 फुट ऊंचा जाला बना सकती है। ये इतना ऊंचा जाला इंसेक्ट्स का शिकार करने के लिए बनाती है। जब हवाएं तेज चलती हैं तो था जैसे कि मकड़ियों की बारिश हो रही हो। ये रियली अनबिलीवेबल है। नंबर 8, फिश रेन। दोस्तों, समुद्र में मछलियों की बहुत सी ऐसी नस्लें हैं जो कि फ्लाई कर सकती हैं। लेकिन क्या हो अगर आप क्लाउडी वेदर में घूमने के लिए बाहर जाएं और आसमान से मछलियां बरसना शुरू हो जाएं। अगर किसी के पास अम्ब्रेला नहीं होगी तो इसका बुरा हाल हो सकता है, और जिसके पास अम्ब्रेला होगी तब भी वो शौक तो ज़रूर होगा। आप बिलीव नहीं करेंगे कि फिश रेन बिल्कुल रियल है और ये एक नेचुरल फिनोमेना है। 2016 में ऑस्ट्रेलिया की कोस्ट पर ये अनयूजुअल रेन रिकॉर्ड की गई और बायोलॉजिस्ट के मुताबिक ये हर साल दुनिया के कई इलाकों में होती है। लोकल लोगों के लिए ये किसी जैकपॉट से कम नहीं है। असल में ऐसा वाटर स्पोर्ट्स की वजह से होता है। जब वाटर टोर्नेडो समुद्र के पानी को हवा में लेकर जाता है तो ये टोर्नेडो मछलियों को भी लिफ्ट करके ऊपर ले जाता है, और जिस कोस्ट पर ये टोर्नेडो होता है वहां मछलियों की बारिश शुरू हो जाती है। ये वाकई में अल्लाह ताला की अजीम कुदरत है। नंबर 7, गोल्फ बॉल्स। दोस्तों, आप सबने गोल्फ के बारे में तो सुना होगा। ये एक रिच स्पोर्ट है जिसे अमीर तरीन लोग खेलना पसंद करते हैं। गोल्फ प्ले करने के लिए एक स्टिक और बॉल का इस्तेमाल किया जाता है। सितंबर 1969 को फ्लोरिडा में अचानक आसमान से गोल्फ बॉल्स बरसना शुरू हो गईं। ये बॉल्स सैकड़ों की तादाद में आसमान से बारिश की तरह गिर रही थी। इस अनयूजुअल रेन ने साइंटिस्ट को सोच में डाल दिया, क्योंकि गोल्फ बॉल कोई कुदरती चीज नहीं है जो कि आसमान से गिर पड़े। फिर इस इलाके के मीडियोलॉजिस्ट ने इसकी एक्सप्लेनेशन दी। इनके मुताबिक इस जगह पर बहुत से गोल्फ कोर्स हैं। हो सकता है कि कोई टोर्नेडो आया हो और इसने गोल्फ बॉल पाउंड से ये बॉल सक कर ली हो और ख़त्म होने पर ये आसमान से गिरना शुरू हो गई हो। फिर भी ये एक अनसेटिस्फाइड थ्योरी है, क्योंकि इतनी ज़्यादा बॉल्स किसी गोल्फ कोर्स में खुलेआम नहीं रखी जाती। नंबर 6, पाउडर रेन। दोस्तों, 1969 में साउथ कैरोलिना के चेस्टर टाउन में अचानक आसमान से पाउडर बरसना शुरू हो गया। ऐसा लगता था जैसे पाउडर की बारिश हो रही हो। जब तहकीक की गई तो पता चला कि ये एक नॉन डेयरी मिल्क पाउडर बनाने वाली कंपनी की मिस्टेक की वजह से हुआ था। असल में इनका सिस्टम ख़राब हो गया था और मशीन ने एयर की बजाय सारा मिल्क पाउडर ही हवा में शूट कर दिया था, जिससे सारे टाउन में ये पाउडर फैल गया और इसने हर चीज़ को कवर कर दिया। वहां की अथॉरिटीज ने कंपनी को सिर्फ $4000 का फाइन दिया था, क्योंकि इसमें कंपनी की गलती नहीं थी। ये एक टेक्निकल इशू था। लेकिन इस टाउन के लोग इस पाउडर रेन को देखकर शॉक हो गए थे। नंबर 5, फ्रॉग रेन। दोस्तों, क्रिश्चियंस के मुताबिक अगर आसमान से मेंढक की बारिश हो तो वो एक आसमानी अजाब है। दुनिया के कई इलाके ऐसे हैं जहां पर मेंढक की बारिश होती है और ये मेंढक सैकड़ों की तादाद में आसमान से गिरते हैं। लेकिन साइंटिस्ट ने इस फ्रॉग रेन की लॉजिकल एक्सप्लेनेशन दी है। असल में जब किसी दरिया या किसी पानी वाली जगह पर वाटर स्पोर्ट्स यानी कि वाटर टोर्नेडो बनता है तो जिस पानी में फ्रॉग होते हैं वो इस टोर्नेडो में सक होकर पानी के साथ आसमान पर चले जाते हैं। ये टोर्नेडो के साथ ही हवा में घूमते रहते हैं और जब हवा कम होती है और टोर्नेडो खत्म होना शुरू होता है तो ये फ्रॉग पानी के साथ आसमान से बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाते हैं और ऐसा लगता है जैसे कि मेंढक की बारिश हो रही हो। ये सच में अल्लाह ताला की अजीम कुदरत है। नंबर 4, ब्लड रेन। दोस्तों, अगर आसमान से बारिश बरसती है तो लोग इसे एंजॉय करने के लिए इसमें नहाना शुरू हो जाते हैं और इसमें कोई अनयूजुअल बात नहीं है। लेकिन क्या हो अगर आसमान से खून बरसना शुरू हो जाए, इसे देखकर तो कोई भी डर जाएगा।
स्पेन के ज़िमोरा इलाके में दुनिया की सबसे अनोखी बारिश देखने को मिलती है। ये बारिश बिल्कुल नॉर्मल होती है और जब आसमान से बारिश होती है तो पानी कतरों की सूरत में गिरता है, लेकिन कुछ मिनटों बाद जिस जगह पर पानी खड़ा होता है, जैसे कि घरों, सड़कों या फिर बर्तनों में, तो वो बिल्कुल खून की तरह लाल हो जाता है। कई लोग तो इसे केमिकल रिएक्शन समझते हैं और कुछ लोग इसे कर्स्ड रेन कहते हैं। ऐसी ही बारिश केरला, इंडिया में भी होती है। साइंटिस्ट के मुताबिक बारिश के इस पानी में हिमाडाकोकस एल्गी पाया जाता है। इसका लाल रंग केराटिन पिगमेंट की वजह से होता है। ये कुदरत का एक करिश्मा है जो कि हवा में ही शफाफ पानी को खून की तरह लाल कर देता है। नंबर 3, मीट रेन। दोस्तों, अगर कोई आपसे कहे कि इसने गोश्त की बारिश देखी है तो क्या आप इस पर बिलीव करेंगे? यकीनन ये बात सच मानने के लायक नहीं है, लेकिन 3 मार्च 1876 में ऐसा रियल में हुआ था। ओलंपिया स्प्रिंग के एक छोटे से टाउन में अचानक मीट की बारिश शुरू हो गई। इस मीट का साइज 2 से 4 इंच था और ये स्क्वायर शेप में था। देखने में ये बीफ जैसा लगता था। फिर इस टाउन के 2 ब्रेव लोगों ने इसे खाने की हिम्मत की और कहा कि ये बीफ या फिर मटन है। लेकिन ग्रेट ब्रिटेन की एक रिसर्च टीम ने टेस्ट के बाद बताया कि ये घोड़े की लंग का गोश्त है। इस वाक़े की बहुत सी थ्योरीज पेश की गई, जिनमें से एक्सेप्टेबल थ्योरी ये है कि बजर्ट्स के एक बहुत बड़े ग्रुप ने शायद मरे हुए घोड़े को खाकर फ्लाई किया होगा और उनमें से एक ने एक टुकड़ा बाहर निकाला तो सब ने नेचुरली इसको फॉलो करते हुए मीट बाहर फेंकना शुरू कर दिया। फिर भी इस थ्योरी के बहुत से पॉइंट अनएक्सप्लेन्ड हैं और इसकी असल हकीकत कोई नहीं जानता। नंबर 2, फ्रोजन इगुआनास। दोस्तों, इसी साल बहुत से फ्लोरिडा के रेजिडेंट्स ने रिपोर्ट की कि इगुआनास आसमान से फ्रीज होकर गिर रही हैं और इनकी पिक्चर्स और वीडियोस भी इंटरनेट पर आना शुरू हो गई। ये रेप्टाइल्स लोगों के घरों, सड़कों और पार्क में भी गिरी हुई नजर आई। बायोलॉजिस्ट के मुताबिक ऐसा बदलते हुए टेम्परेचर की वजह से हो रहा है। ये रेप्टाइल्स कोल्ड वेदर बर्दाश्त नहीं कर सकती और सर्दी की वजह से ये बेहिस होकर दरख्तों से नीचे गिर पड़ती हैं। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि जब इनका जिस्म गर्म हो जाता है तो वेन्स में ब्लड दोबारा सर्कुलेट होना शुरू हो जाता है और ये जिंदा हो जाती हैं। ये सच में कमाल है। नंबर 1, बैट्स रेन। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया दुनिया के गर्म तरीन ममालिक में से एक है और गर्मियों में यहाँ पर इंसान तो दूर, जानवरों की भी लाइफ बहुत ही मुश्किल हो जाती है। ऑस्ट्रेलिया में मुख्तलिफ जगहों पर आसमान से चमगादड़ गिरने की रिपोर्ट सामने आई, जिसमें लोगों ने बैट्स को गिरते हुए देखा। जब इसकी तहकीक की गई तो पता चला कि असल में जब वहाँ का टेम्परेचर 47 डिग्री पहुंचता है तो शदीद गर्मी की वजह से चमगादड़ इसे बर्दाश्त नहीं कर पाते और जब ये चमगादड़ दरख्तों या बुलंद जगहों पर उल्टे लटकते हैं तो गर्मी की शिद्दत की वजह से जमीन पर गिरना शुरू हो जाते हैं। बायोलॉजिस्ट के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया में 1 लाख से ज्यादा चमगादड़ एबनॉर्मल हीट की वजह से मर जाते हैं।